आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल, हक की आवाज। इस न्यूज के पेश करता है कॉस्मिक पेक्सुल, एक बार जो खाए यहाँ बार बार आने को चाहे यहाँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ज़किया सादिक सिटी इंडिया न्यूज़ की मुत्तहदा ज़िला महबूब नगर की मुकामी खबरनामा अक्से महबूब नगर में आपका इस्तकबाल करती हूँ। खबरों से पहले सुनते हैं हदीसे शरीफ। हदीसे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाजुक बदनी रा الحياء خير كله مسلم شریف حیا سراپا بھلائی ہے شیری سخنی را سخنی را سخنی را سخنی را नरहरि नाम एक 40 साला टीचर का पसुला कृष्णा रेड्डी फंक्शन हॉल के रूबरू कत्ल हो गया। तफसीलात के मुताबिक कुछ नामालूम अफराद ने कत्ल से पहले नरहरि को, जो साइकिल मोटर पर जा रहा था कि कार से धक्का दिया, जिसकी वजह से वो अचानक गिर पड़ा और जैसे ही वो गिरा इन पर हमला कर दिया और नरहरि मौके पर ही हलाक हो गया। मकतूल के अफराद ख़ानदान के मुताबिक इस कत्ल की वजह कारोबारी लेन देन है। उन्होंने पुलिस से अपील की कि वो कातिलों को कैफर किरदार तक पहुँचाएँ। मुकामी पुलिस मसरूफ़ तहकीकात है। इत्तला मिलते ही मुकामी रियासती वजीर बराए आबकारी डॉक्टर वी श्रीनिवास गौट और मकथल MLA चिटम राम मोहन रेड्डी ने सरकारी दवाखाना पहुँच कर मैयत का दीदार किया। దాదాపు 1 ఏళ్ళ నుంచి అప్పుడప్పుడు డబ్బులు ఇస్తూ వచ్చాడు. దాదాపు 80 లక్షల వరకు అయింది. సో గత 3 నెలల నుంచి ఆయనకు అడుగుతూ వస్తున్నాడు అమౌంట్ ఇవ్వండి ఇవ్వండి అని. పోస్ట్పోన్ చేసుకుంటూ వస్తున్నారు, ఇస్తాను ఇస్తానని. నిన్న కూడా వాళ్ళ ఇంటికి వెళ్ళిండు, డబ్బులు అడిగిన క్రమంలోనే వచ్చేటప్పుడు దారిలో మర్డర్ చేయడం జరిగింది. నరహరి అనే ఉపాధ్యాయుడు చిన్న చింతకుండ మండలం ఎవరు కదరా ఉంద్యాల మక్తల్ బార్డర్లో ఉండేటువంటి కఠినమైన చర్యలు చేసేటట్లు యాక్షన్ తీసుకోవాలని చెప్పడం జరిగింది. ఒక ఉపాధ్యాయుడిగా పాపం ఆయన కష్టపడి పైకి వచ్చి ఇల్లు అమ్మి ఇచ్చిన డబ్బులను కూడా ఒక స్నేహితునికి ఇస్తే ఇవ్వకుండా, డబ్బులు ఇవ్వకపోయినా పర్లేదు కానీ అడిగినందుకు ఉదాహరణంగా తీయడం అనేది చాలా బాధాకరం. ఖచ్చితంగా వాళ్ళ మీద యాక్షన్ తీసుకునేటట్లు చేస్తాం. ఆ కుటుంబానికి కూడా ఖచ్చితంగా కూడా మేము ఆదుకుంటాం. పేరు కె రాజు యాదవ్, నేను BCTA జిల్లా ప్రధాన కార్యదర్శి. ఈరోజు జరిగినటువంటి సంఘటన చాలా దారుణము. ఈ రాష్ట్రంలోనే చాలా బాధాకరము. ఒక ప్రభుత్వ ఉద్యోగినితోటి డబ్బులు తీసుకొని, ఆ డబ్బులు తీసుకున్న డబ్బులు అడిగినందుకు ఇంత హేయకరమైనటువంటి చర్యకు పాల్పడినటువంటి ఆ వ్యక్తిని వదలకుండా కఠినంగా శిక్షించాలి. ఎందుకంటే ఒక మహిళా ఉపాధ్యాయురాలు యొక్క భర్త, అతను కూడా ఒక ప్రభుత్వ ఉపాధ్యాయుడు, అతనికి చాలా చిన్నపిల్లలు ఉన్నారు. 2వ తరగతి LKG UKG చదివేది అంటే చిన్నపిల్లలు ఉండి వాళ్ళతోటి స్నేహపూర్వకంగా ఉంటూ ఆ యొక్క కుటుంబ వ్యవహారాన్ని మొత్తం తెలిసిన వ్యక్తిగా ఉన్నటువంటి ఆ వ్యక్తి ఇంత దారుణానికి పాల్పడడము చాలా అవమానకరము. ఎందుకంటే ఒక ఉపాధ్యాయుడు ఈ ఒక సమస్యని చిన్న కూర్చొని మాట్లాడుకుంటే అయిపోతుండే, ఆ డబ్బుల వ్యవహారం ఏదైతే ఉందో కూర్చొని పెద్ద మనుషుల సమక్షంలో కూర్చొని
అయిపోయి కార్యక్రమానికి ఇంత పెద్ద దారుణమైనటువంటి చర్యకు పాల్పడినటువంటి అతన్ని కఠినంగా శిక్షించాలి మేమే కాకుండా ఈ ఉపాధ్యాయ లోకం మొత్తం కూడా చాలా అసహించుకుంటుంది ఎందుకంటే ఆ ఉపాధ్యాయుని అంత దారుణంగా మెడ కోశారండి అది ఇంత దారుణము ఏతాధికారులు ఏవైనా ఉన్నారో ఆ తర్వాత వాటిని సెటిల్ చేసి ఆ యొక్క ఉపాధ్యాయురాలకు చెందే విధంగా చూడాలని ఈ యొక్క మీ పత్రిక ముఖంగా మేము న్యాయం జరగాలని కోరుకుంటున్నాం मुजव्वज़ा कानून साज कौंसिल इंतखाबात के पेश नज़र ज़िला महबूब नगर मुस्तकर टीआरएस पार्टी दफ्तर में कौंसलर्स पार्टी सुदूर सेक्रेटरी और वार्ड सतह पर मुकर्रर बूथ इंचार्ज के हमरा एक इजलास मुनक्किद किया। इस इजलास में मुकामी रियासती वज़ीर बराए आबकारी डॉक्टर वी श्रीनिवास गौड़ ने शिरकत करते हुए अपनी मुखातिबत में कहा कि हर कौंसलर और बूथ इंचार्ज को चाहिए कि वो हर एक ग्रेजुएट वोटर से मुलाकात करते हुए वोट की अहमियत को बताते हुए पोलिंग फीसद को बढ़ाने को यकीनी बनाएं और टीआरएस एमएलसी उम्मीदवार वाणी देवी को भारी अक्सरियत से कामयाब बनाने की कोशिश करें। सदर जिला अखिलती सेल टीआरएस मोहम्मद मकबूल के दफ्तर वाकई मरलू में इलाके के मुस्लिम ग्रेजुएट्स की खसूसी नशिस्त मुनक्किद हुई। इस प्रोग्राम में बहसत मेहमान खसूसी मुकामी कौंसलर अनंत रेड्डी सीनियर कायदीन ख्वाजा फयाजुद्दीन अनवर पाशा इफ्तिकारुद्दीन अहमद एडवोकेट ने शिरकत की। इजलास में शरीक ग्रेजुएट से कानून साज कौंसिल इंतखाबात में टीआरएस उम्मीदवार वाणी देवी के हक में पहला तरजीही वोट इस्तेमाल करते हुए कामयाब बनाने की अपील की गई। इस प्रोग्राम में दीगर टीआरएस कायदीन हाफिज इदरी सिराजी मोहम्मद अहमद सना और दीगर भी मौजूद थे। तकरीबन लोग ऐसे हैं जो ग्रेजुएट है और उनको वोट देने का हक है, तो हमको ये मुकाबले में जो पीसफुल और कौमी एकजहती और गंगा जमुना तहजीब की बेहतरीन मिसाल तेलंगाना में मिलती है, उसकी वजह ये है हम उनको कामयाब बनाएं। शुक्रिया, खुदा आज सुबह से हम लोग कानून में मसरूफ थे और लोग ये बता रहे हैं कि हम वैसे भी टीआरएस को सपोर्ट करने वाले हैं, आप आए या नहीं आए परवाह नहीं, इसलिए कि हमारा टीआरएस ही जितना है। अभी फिर वैसा इलेक्शन है, ये फिरका परस्ती इलेक्शन है। अब हम कांग्रेस को देखना नहीं, किसी को देखना नहीं है, हमको फिरका परस्त जो जमात आई भी है जो एक सीट ला कर हमको पूरे तेलंगाना को पूरे इंडिया को परेशान कर रही है, इसलिए हम महज किसी को सूरत दे के बगैर सिर्फ टीआरएस को निशान को वोट देना है। इसलिए कि ये अगर टीआरएस जीत गई तो इंशाल्लाह ताला फिरका परस्त की ताकत का खात्मा हो जाएगा, या नहीं थोड़े हमदान क्या होता, तुमने जाते थोड़े कांग्रेस को चले आ रहे, थोड़े इंडिपेंडेंट को चले आ रहे, क्या होता।
पूरा नुकसान अपने को होता है, इसलिए कि अपने बच्चे जितने भी बेरोजगार हैं, नेक्स्ट इंशाल्लाह ताला कई प्रॉब्लम्स आते हैं। जब वो सीएम बनने के बाद हर एक को प्रॉब्लम्स है, कोरोना आने के बाद जितने करोड़ों रुपये नुकसान हुआ, तो इम्प्लाइज को भी पीआरसी वगैरह ने नाराज थे, कर कल इंशाल्लाह पीआरसी का भी ऐलान हो गया। और दीगर महल के बुजुर्ग और नौजवान, मैं सिर्फ दो बातें आपके सामने रखूँगा क्योंकि ये एक ग्रुप मीटिंग है समझा। अब अपने सामने दो तीन इम्पोर्टेंट कैंडिडेट्स हैं, यानी जो जिनको हम बोल सकते हैं कि भाई मुकाबले में कॉन्टेस्ट में, उसमें एक तो टीआरएस की कैंडिडेट है और एक बीजेपी के रामचंद्र राव हैं जो एडवोकेट है और ऑलरेडी एमएलसी है वहाँ उसमें, और एक चिन्ना रेड्डी साहब मेरे वनपड़ती के एक्स एमएलए, तीनों में अहम मुकाबला है। अब रहा हमारा रोल क्या रहना चाहिए इसके अंदर, क्योंकि जब कभी भी जो इलेक्शन रहता है उसके अंदर हमको पहले टारगेट जो हमारा जो रहता है वो हमारे मुखालिफिन जो है, यानी किसी ना किसी को हम टारगेट बना के इलेक्शन रहे तो उसको हराने का है। तो आज सबसे बड़ा जो टारगेट है हमारा, खासतौर पर अखिलियतों का, क्योंकि आप देखिए कि गुज़िश्ता 5-6 महीनों से जो माहौल को यहाँ पर ख़राब करके रखे स्टेट के अंदर, एक इलेक्शन हुआ दुबागा में वही इलेक्शन, तो वही इलेक्शन में इत्तेफाक से बीजेपी जीती वहाँ पर, वहाँ पर बीजेपी जीतने के बाद अभी जो स्टेट के प्रेसिडेंट है बंडी संजय, वो इतनी फिरकावाराना माहौल पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, जहाँ भी बात करें सिर्फ नफरत के सिवा कोई बात नहीं कर रहे, और जहाँ भी देखो हिंदू मुस्लिम की बात कर रहे हैं, और आपस में लोगों को लड़ाने का और इंतजार पैदा करके एक ऐसा माहौल क्रिएट कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में जो आपस में लोग लड़ते रहें और उसका फायदा बीजेपी उठाए। फॉर्मेलिटी के साथ खड़ा किया गया, तो अब मैं एक पहले जो अपील करने से पहले आप सबको एक मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आप लोग एक अच्छे काउंसलर को चुनिए अनंत रेड्डी। मैं आप सबको मुबारकबाद देता हूँ क्योंकि खरीदी मेरा छोटा भाई है, वो एक दमाजे से मेरे साथ थे, क्योंकि मैं दूसरे महीने में इंचार्ज था, जब आने का था मैं उससे बात करता था, जहाँ तक हो सकता है जो भी लोग मेरे दोस्त हैं आपके बोले करेंगे। और दूसरी बात, अब आज के हालात के हिसाब से सब भी लोग आपके सामने इलेक्शन के तारीफ से बयान किए, और अल्लाह का करम है सब बाशूर लोग हैं तो अच्छी तरीके से जानते हैं अल्लाह के हाजरा से हर आदमी बात है, लिहाजा मैं भी आप सबसे अपील करता हूँ। अब जो कैंडिडेट हमारे पास ठहरी हुई है टीआरएस पार्टी से, वो हमारे आजहानी पीवी नरसिम्हाराव प्राइम मिनिस्टर की साहिबजादी है, तालीम याफ्ता है, बहुत से कॉलेजेस वगैरह चलाती हैं, काबिल औरत है, क्योंकि अभी तक कभी इत्तेफाक से वो पॉलिटिक्स में कभी नहीं आई, मैं पहली मरतबा हालात को देखते हुए हमारे चीफ मिनिस्टर अब्दुल अजीज साहब केसीआर साहब उनको महबूब नगर रंगारेड्डी हैदराबाद के लिए रखे हैं। ज़िला महबूब नगर मुस्तकर के अली मार्ट फंक्शन हॉल के अकबी हिस्से में मस्जिद खलील का इफ्तिताह अमल में आया। इस मौके पर एक इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें महबूब नगर के मुमताज़ आलिम दीन हज़रत मौलाना अमीरुल्लाह खान खासमी दामत बरकातहुम नाज़िम मदरसे सिराजुल उलूम ने शिरकत करते हुए अपने खिताब में कहा कि मस्जिद अल्लाह का घर है और हर मुसलमान की ये जिम्मेदारी है कि वो नमाज़ों के ज़रिए इसे हमेशा आबाद रखे। और मौलाना ने कहा कि मुसलमानों को चाहिए कि वो हमेशा बावजू रहने की कोशिश करें, क्योंकि ये मोमिन का हथियार है। इस मौके पर मोहम्मद खलील और मोहम्मद हामिद ने मीडिया नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि उनकी ये हमेशा से ख्वाहिश रही कि जदीद तर सहूलियात के साथ एक मस्जिद की तामीर की जाए ताकि मुसल्लियों को सहूलियात हो सके। इस इफ्तिताही मौके पर मौलाना मुतीउर रहमान मिफ्ताही के अलावा दीगर उलमा व हुफ्फाज़ और आवाम की कसीर तादाद ने शिरकत की। देखो कैसे गए भी अल्लाह मियां की मदद आएगी, अल्लाह ताला हम सबको मांगने का सलीका अस्सलामु अलैकुम।
हमने एक मस्जिद बनाया, एक नए टाइप से बनाना था जिससे आवाज़ बाहर नहीं जाना, आदमी को किसी को डिस्टर्ब नहीं होना, एक अच्छे अंदाज में बनाना बोल के बनाया था। हमारी आरज़ू ये थी बना दी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्लाह का करम है, मालिक का एहसान है, अल्लाह ने अपने घर को बनाने के लिए कबूल फरमाया, ये अल्लाह का करम है। मैं ये इस मस्जिद को जो है अल्लाह पाक हमेशा आबाद रखे, ये हमारी नीयत है, ये हमारा जो है मकसद ये है कि जो है इससे जो है सारे जो महल्ले में रहने वाले मुसलमान जो भाई हैं, ये मस्जिद को जो है आने वाले बने और मस्जिद को जो है ताक़ायमत तक आबाद रखने की कोशिश करें इंशाल्लाह। मेरा नाम मोहम्मद हामिद। नाज़रीन, आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहदा सिटी डिजिटल सेटटॉप बॉक्स के चैनल नंबर 12 और हैदराबाद में एजे सेटटॉप बॉक्स के चैनल नंबर 50 पर मुशाहदा कर सकते हैं। इसके अलावा यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहदा कर सकते हैं। नाज़रीन, अगर आप यूट्यूब पर हमारे वीडियोस देख रहे हैं तो यूट्यूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। तो नाज़रीन, अब मुझे ज़किया सादिक़ को इजाज़त दें और देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा चैनल सिटी इंडिया न्यूज़, हक़ की आवाज़। शब्बा खैर, अल्लाह हाफिज़।